हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल स्टडी ईडीयू चैम्प। तो दोस्तों एनसीडीआरसी ने आपके यूडीसी ग्रुप सी का रिजल्ट जारी कर दिया है। साथ में आपके जो स्किल टेस्ट होने वाला है उसका एडमिट कार्ड भी जारी किया है। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने एनसीडीआरसी का जो यूडीसी ग्रुप सी का एग्ज़ाम था, रिटन एग्जामिनेशन, अगर उसका एग्ज़ाम दिया है तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, जो कि है ncdrac.nic.in। यहाँ पर आपको डायरेक्टली लिंक मिल जाएगा रिजल्ट का। लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन में अगर लेटेस्ट न्यूज़ है उसमें से जाके देखेंगे तो आप रिजल्ट और इन सब की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो जो भी कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने इसका एग्ज़ाम दिया है वो अपना रिजल्ट जाके चेक कर सकते हैं। प्लस जो आपका एडमिट कार्ड जारी हुआ है, जो भी कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया है ये एग्ज़ाम, उसके लिए भी आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, जो कि आप जिसने भी इसका एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है अब उसका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो टाइपिंग टेस्ट के लिए भी कॉल लेटर आपके साथ में जारी किए गए हैं, तो वो आप डाउनलोड कर सकते हैं यूजिंग योर रोल नंबर, डेट ऑफ बर्थ एंड ईमेल आईडी। रिजल्ट भी आप सेम प्रोसेस है, रोल नंबर, डेट ऑफ बर्थ और ईमेल आईडी से आप चेक कर सकते हैं रिजल्ट। और जैसे कुछ जिसने क्वालिफाई किया अब उनका टाइपिंग टेस्ट होगा, तो आप उसकी अच्छे से तैयारी कीजिए। तो एनसीडीआरसी का जो ग्रुप सी का एग्ज़ाम है, यूडीसी का अपर डिवीज़न क्लर्क, उसका रिजल्ट आप चेक कर सकते हैं। साथ में टाइपिंग टेस्ट का अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई क्वेरी तो आप कमेंट्स के जरिए पूछ सकते हैं। ऑल द वे, थैंक यू, गुड बाय, टेक केयर।